साउंड ऑफ डबल ई या डबल ई का उच्चारण जब किसी भी शब्द या किसी भी वर्ड में डबल ई आए तो डबल ई का उच्चारण बड़ी ई से करते हैं, बड़ी बड़ी ई से करते हैं। जैसा कि इस फिगर में दिखाया गया है, डब्लू कॉन्सोनेंट या व्यंजन है और पी व्यंजन है और डबल ई आया है। डबल ई का उच्चारण बड़ी ई और डब्लू से वाह, पी से पा, यानी कि अक्षर के बाद डबल ई है तो डबल ई की जो है बड़ी ई की मात्रा वाह में लग जाएगी, वी हो गया, पी से पा, विप। विप माने होता है रोना। इसी तरीके से स्लीप में भी है, स्लीप मीन होता है सोना। इसी तरीके से सी में डबल ई आया है।